कबूतर और तोता मिलकर एक आम का पौधा लगाते हैं। एक दिन कबूतर उसे पानी देता है और अगले दिन तोता पानी देता है। इस तरह बारी बारी से दोनों उसकी देखभाल करते हैं। धीरे धीरे पौधा बड़ा होकर एक पेड़ बन जाता है और उस पर मीठे मीठे आम लगते हैं। तोता और कबूतर मिलकर आम खाते हैं और खूब मजे करते हैं। फिर वे अपने घर चले जाते हैं। लेकिन तभी वहाँ एक बड़ा गोरिल्ला आता है और आम के पेड़ को जड़ से उखाड़ फेंकता है। जब कबूतर और तोता लौट कर आते हैं तो टूटे हुए पेड़ को देखकर बहुत उदास हो जाते हैं और रोने लगते हैं। क्या आपने इस प्यारे कबूतर और तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया?